Preview. बर्तमान आसला बड़ खबर। बर्तमान सबुठ बड़ खबर हो आज 25 जिले में कालबैशाखी सहित झड़ वर्षा होबार संभावना होती। 25 जिला को येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। आज 25 जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में कालबैशाखी जनित झड़ वर्षा सह वज्रपात होबार संभावना होती। तेज पाणीपाग केन्द्र क्यों 25 जिला को अलर्ट जारी कर संपूर्ण अपडेट जाना किंतु पूर्व वीडियो लाइक कर दिंतु, सांग को बहु मत शेयर करूँ। आपड़ जब आम चैनल को प्रथम थर आम चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ, जहाँफल जब भी जेकोसी लेटेस्ट न्यूज अपडेट कले आपने सबप्रति नोटिफिकेशन जरिए पाइपर। तेज आसन जाना आज संपूर्ण खबर। भारतीय पाणीपाग विभाग भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आज 25 जिलार गोटे कि दुईटी स्थान में कालबैशाखी जनित झड़ वर्षा सह वज्रपात होबार संभावना होती। तेज आज कलाहांडी, कंधमाल, गंजाम, बौद्ध, बलांगीर, सोनपुर, बरगढ़, संबलपुर, अनुगुल, ढेंकानाल, केउंझर, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, खोर्धा, नयागढ़, पुरी, गजपति, मयूरभंज, देवगढ़, सुंदरगढ़ और झारसुगुड़ा जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में कालबैशाखी जनित झड़ वर्षा सह वज्रपात होबार संभावना होती। एने सबु जिला को येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। वज्रपात रक्षा पाइबा वज्रपात समय लोक मानक सुरक्षित आश्रय ने परामर्श दि जाए। पाणीपाग टेक्निक खबर जानापी आम चैनल सहित सब जोड़ी हुई रुहतु। आम चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ।